You are watching Maulana Anees Bilgrami. Please subscribe. Also, don't forget to like, comment and share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد. انسان کیا ہے؟ دنیا والوں نے اس کے بہت سارے جوابات دیے ہیں، لیکن ہمارا اور آپ کا مذہبی فریضہ یہ ہے کہ انسان کو قرآن کی روشنی میں جاننے اور سمجھنے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ قرآن اس عظیم اللہ کی کتاب ہے جس اللہ نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا ہے. تو بنانے والے سے زیادہ بہتر تعارف کون کرا سکتا ہے؟ دنیا میں جو کمپنی جو آئٹم بناتی ہے اس کے بارے میں اس کمپنی سے زیادہ بہتر کوئی اور تعارف نہیں کرا سکتا. اس مشین کو کیسے استعمال کرنا ہے، کمپنی کی گائیڈ بک ہی کام کر سکتی ہے. تو جس اللہ نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا ہے، اس سے بہتر ہمارے اور آپ کے بارے میں کوئی اور کیا بتا سکتا ہے؟ قرآن کی روشنی میں جب انسان کا آپ مطالعہ کریں گے تو حیرت کی انتہا نہیں رہے گی، عقل دنگ رہ جائے گی. قرآن کی روشنی میں انسان کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے بہت سے انسانوں کے بارے میں جو چل پھر رہے ہیں. چلتے پھرتے انسانوں کو قرآن نے مردہ قرار دے دیا. کیا یہ دل تسلیم کرے گا کہ روڈ پہ جو لوگ چل رہے ہیں، پیدل چل رہے ہوں، اسکوٹی پہ، گاڑیوں میں چل رہے ہوں، آپ کہیں کہ یہ سب مردے جا رہے ہیں؟ ساری دنیا آپ کو غلط کہے گی، لیکن اگر ہمارے رب نے انہیں مردہ ٹھہرا دیا ہے تو وہ مردہ ہی ہیں. قرآن مجید نے بہت سے انسانوں کو جن کی یہ آنکھیں دیکھ رہی ہیں، پورا ماحول ان کو نظر آ رہا ہے، دنیا کی تمام چیزیں ان کو سر کی کھلی آنکھوں سے دکھ رہی ہیں، پھر آنکھ کے دیکھنے کا جو ایک احاطہ ہوتا ہے اسے بھی اس انسان نے توڑ کر نہ جانے کہاں کہاں کی چیزوں کو دیکھنا شروع کر دیا. آج آپ ایک چھوٹے سے کمرے میں بیٹھ کر پوری دنیا نہیں دیکھ لیتے. فضاؤں میں کہاں تک آپ کی آنکھ کام کر رہی ہے؟ یہ سب کچھ دیکھنے والی آنکھوں کو قرآن نے اندھا قرار دے دیا، یہ سب اندھے ہیں. اب یا تو انسانوں کی بات مانیں، یا اپنے وجدان کو تسلیم کریں، یا اپنے احساس پر ایمان لائیں، یا خالق ارض و سما کی بات کو مانیں. واقعتاً یہ انسان اندھے ہیں. بہت سے انسانوں کو قرآن مجید نے بہرا قرار دیا ہے، حالانکہ ان کے کان بہت کچھ سنتے ہیں، نہ جانے کہاں کہاں کی باتیں سن لیتے ہیں. سامنے ان کے جو گفتگو کرتا ہے اس کی باتیں تو وہ سنتے ہی سنتے ہیں. یہاں ہندوستان میں بیٹھ کر آسٹریلیا میں بیٹھے ہوئے اپنے دوست کی بات کو بڑی آسانی سے سن لیتے ہیں. درمیان کی طوفانی ہوائیں اس آواز کو مزمحل نہیں کرتی، درمیان کے اونچے اونچے پہاڑ اس آواز کے لیے رکاوٹ نہیں بنتے. یہاں بیٹھا ہوا انسان انگلینڈ کے اپنے کسی دوست سے بات چیت کر رہا ہے، بلا تکلف، بغیر کسی رکاوٹ کے وہ سب کو سن رہا ہے، لیکن قرآن نے کہا کہ یہ سب بہرے ہیں. کس کی بات مانیں گے، اپنے وجدان کی یا اپنے اللہ کی؟ زبانیں بہت بولتی ہیں، بولتے ہی رہتے ہیں، بولتے ہی رہتے ہیں،
कुरान ने कहा कि ये गूंगे हैं गूंगे, बोलते हुए इंसान को आप गूंगा कहें, दुनिया वाले तो शायद बात ना माने, लेकिन जब हमारे रब ने उन बोलते हुए इंसानों को गूंगा करार दे ही दिया है, तो फिर हमारा और आपका भी मजहबी फरीजा है कि उनको गूंगा तस्लीम करें। हम और आप इस वक्त साए में हैं या धूप में, बोले साए में हैं। कुरान मजीद ने बहुत से इंसानों को जो सायों में रहते हैं, एसी में रहते हैं, धूप उनके ऊपर नहीं पड़ रही है, लेकिन कुरान ने कहा कि ये धूप में है। किसकी बात मानेंगे आप? अल्लाह की। ये कौन लोग हैं जो चल फिर रहे हैं, चलते फिरते इंसानों को अल्लाह ने मुर्दा करार दिया, देखने वाले इंसानों को अल्लाह ने अंधा ठहराया, सुनने वाले इंसानों को अल्लाह ने बहरा ठहराया, बोलने वाले इंसानों को अल्लाह ने गूंगा ठहराया, साए में रहने वाले इंसानों को अल्लाह ने धूप में करार दिया। धूप में है ये। बड़े पढ़े लिखे लोग जिन्हें दुनिया के लोग दानिश्वर कहते हैं, और बहुत पढ़े लिखे हैं, कुरान ने कहा कि जाहिल हैं। अब आप कुरान की बात मानेंगे या दुनिया वालों की बात मानेंगे? कुरान की बात माननी पड़ेगी कि ये जाहिल हैं। ये चंद बातें मैंने आपके सामने कुरान के हवाले से पेश की हैं कि इंसान को जरा कुरान की रोशनी में देखे, ये है क्या? वमा यश्तवी लामा वल बसीर। कुरान ने कहा कि जो अंधा है और जो देखने वाला है, ये दोनों बराबर नहीं हो सकते। देखने वाला कौन है और अंधा कौन है? इन आंखों से अंधे इंसानों को कुरान ने कहा कि ये देखने वाले हैं, और इन आंखों से देखने वाले इंसानों को कुरान ने कहा कि ये अंधे हैं। इन आंखों की क्या हैसियत है? चंद रोज की हैं ये। इन आंखों से अगर वो देखा जो मेरा रब चाहता है तो बीना है, और इन आंखों से अगर वो नहीं देखा जो मेरा अल्लाह चाहता है, मेरे मुस्तफा चाहते हैं, तो इन आंखों से कुछ भी देखो अंधे हैं अंधे। ओमा यस्तवी लामा वल बसीर। ये अंधे और देखने वाले बराबर नहीं हो सकते। वलज़ुलुमात वलन्नूर। इस वक्त हम और आप रोशनी में हैं या तारीकी में? उजाले में हैं या अंधेरों में? उजाले में हैं, लेकिन कुरान ने कहा कि बेशुमार लोग जो उजालों में हैं, वो उजालों में नहीं बल्कि अंधेरों में फंसे हुए हैं। अल्लाह की बात माननी पड़ेगी। उजाले में वो हैं जिन्होंने ईमान कबूल कर लिया है, अंधेरे में वो हैं जो कुफ्र और शिर्क की दलदल में फंसे हुए हैं, कुफ्र और शिर्क की तारीकियों में फंसे हुए हैं। कुरान ने कहा वो कितनी ही जगमगाहट में क्यों ना हो, रोशन कुमकुमों में क्यों मौजूद ना हो, वो अंधेरों में हैं। अल्लाह हम सबको इल्म की रोशनी अता फरमाए, ईमान की रोशनी अता फरमाए। वमा यश्तवी अलअमा वल बसीर वलज़ुलुमात वलन्नूर वलज़िल्लु वलहरूर। ये साया और धूप, ये दोनों बराबर नहीं हो सकते। साये में कौन है जो इस्लाम के साये के नीचे आ गया, और जो इस्लाम के साये के नीचे नहीं आया, वो चल चलाती और तपती हुई धूप के अंदर मौजूद है। अल्लाह हमें इसका शुक्र अता फरमाए। وما يستوي الأحياء ولا الأموات। ये जिंदे और मुर्दे बराबर नहीं हो सकते। ये चलते फिरते इंसान मुर्दे हैं, और कुरान ने कहा जिनको तुम मुर्दा समझते हो वो जिंदा हैं। ولا تقول لمن يقتل في سبيل الله أموات। जिन्होंने अल्लाह की राह में अपनी जानों को कुर्बान कर दिया है उन्हें तुम मुर्दा नहीं कह सकते, बल अहया, वो तो जिंदा हैं। इंसान का तारुफ मैंने कुरान के हवाले से पेश किया। कुरान ने बताया गूंगे और बहरे अंधे हैं ये, सुम्मुम बुकमुन ओमियुन। ये गूंगे हैं, ये बहरे हैं, ये अंधे हैं। ये कौन से गूंगे हैं जिनकी जबान से हक बात नहीं निकलती, वो जुल्म का साथ देते हैं,
उन्हें खूब मालूम है कि हक क्या है, लेकिन हक की जबान इस्तेमाल नहीं करते। कुरान ने कहा कि ये गूंगे हैं, इनकी जबानें नहीं हैं, हालांकि वो बोल रहे हैं। वो हक नहीं सुनते, ईमान की बात नहीं सुनते तो बहरे हैं, हक नहीं देखते तो अंधे हैं। ये सारी बीमारियां कैसे खत्म होगी? जिस चलते फिरते इंसान को अल्लाह ने मुर्दा करार दिया है वो जिंदा कैसे हो? जिस देखने वाले इंसान को अल्लाह ने अंधा बताया है वो बीना कैसे बने? जिस सुनते हुए इंसान को अल्लाह ने बहरा ठहराया है वो सुनने वाला कैसे बनेगा? जिस इंसान को अल्लाह ने गूंगा ठहराया है वो बोलने वाला कब माना जाएगा? जिस इंसान को अल्लाह ने धूप में करार दिया है वो साए में कैसे आ सकता है? जिस इंसान को अल्लाह ने तारीकियों में और अंधेरों में और घटा टोप तारीकियों में ठहराया है कि ये वहां पड़ा हुआ है तारीकी में, वो तारीकियों से निकलकर रोशनी में कैसे आएगा? इसका वाहिद हल है कि कहो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह वलीयुल्लज़ीना आमनू युखरिजुहुम मिनल ज़ुलुमात इलन नूर। अल्लाह ईमान वालों का वली है, सरपरस्त है। वो अल्लाह अपने ईमान वाले बंदों को तारीकियों से निकालकर रोशनी की तरफ लाता है। ईमान लाएं, अमली तौर पे उसके तकाजे पूरे करें और ये वाजे रहे। मैं कुरान के हवाले से इंसान के तारुफ के लिए बहुत मुख्तसर गुफ्तगू कर रहा हूं आज के दर्स में। कुरान मजीद ने जिन इंसानों को जाहिल ठहराया है वकानल इंसान गलूमन जहूला, उस जहालत से निकलने का रास्ता क्या है? उस जहालत से निकलने का वाहिद रास्ता यह है तलबुल इल्म फरीद अला कुल्ली मुस्लिम व मुस्लिमा, हर मुस्लिम मर्द और हर मुस्लिमा औरत पर इल्म का हासिल करना फर्ज है। इल्म दीन हासिल करना जरूरी है। इस्लाम में इल्म दीन को हासिल करने के लिए जो तरगीबात मौजूद हैं कुरान और हदीस में, आप उस तनाजुर में देखेंगे कि हमारे लिए क्या हिदायत हैं, तो आपके दिल में वलवला उठेगा, आपके अंदर जज्बा पैदा होगा उन आयात व अहादीस को पढ़कर कि हम भी इल्म की तलब में निकल पड़े। قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون। मेरे महबूब नबी आप कह दीजिए, बरमला इनसे कह दीजिए, पूछिए इनसे, क्या इल्म वाले और गैर इल्म वाले ये दोनों बराबर हो सकते हैं? कुरान ने जवाब इस वजह से नहीं दिया कि जवाब इसका इतना आसान है कि दुनिया का हर इंसान इसका जवाब दे सकता है। सवाल करके बात को मौकूफ कर दिया। आप बताएं, जानने वाले न जानने वाले दोनों बराबर हो सकते हैं? इल्म वाले गैर इल्म वाले दोनों बराबर हो सकते हैं? नहीं हो सकते। अगर इन आंखों में रोशनी पैदा करनी है, अगर इन कानों के पर्दों में कुव्वत समाअत पैदा करनी है, अगर इस जबान में कुव्वत गोयाई पैदा करनी है, अगर इस दिल को जिंदा करना है, अगर चलते फिरते इंसान को जिंदा बनाना है, अगर धूप से निकलकर साए में आना है और तारीकियों से निकल के नूर में आना है, तो ईमान और इल्म पर कड़ी मेहनत करो, अल्लाह जिंदगी अता कर देगा, अल्लाह आंखों में नूर अता कर देगा, अल्लाह जबान में हक गोई की कुव्वत पैदा कर देगा, अल्लाह इन कानों के पर्दों में हक को सुनने की तौफीक अता कर देगा। बड़े मशहूर सहाबी हैं मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम के मेजबान, मदीने मुनव्वरा में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत फरमाकर तशरीफ ले गए, आपके इल्म में उस मेजबान रसूल का नाम जरूर होगा, बड़े मशहूर सहाबी हैं सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु। जे सरजमीन मदीने मुनव्वरा पर मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम के अव्वलीन मेजबान बने, मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली बार इसी घर में तशरीफ ले गए थे जिसके निगरान हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद
हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु को ये बात मालूम हुई बुढ़ापे में कि मिस्र की सरजमीन पर एक सहाबी हैं, उनका नाम है उकबा इब्ने आमिर, क्योंकि ये उस वक्त मिस्र के गवर्नर थे उकबा इब्ने आमिर। कहां मदीना कहां मिस्र, ये फकीर तो मिस्र चार मरतबा गया है, और उस अजीम सहाबी की कब्र पे चारों मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह हाजिर होने की सआदत मिली, जिनका नाम मैं आपको बता रहा हूं, वो है सैयदना उकबा इब्ने आमिर रजी अल्लाह तआला अन्हु। काहिरा की सरजमीन पे आराम फरमाए हैं, पहले फातिह मिस्र हजरत अम्र इब्न अल-आस की कब्र है, उनको सलाम पेश करके थोड़ा सा आप आगे बढ़ेंगे उसी मस्जिद के हाथे में, वहां उकबा इब्ने आमिर आराम फरमा है। मदीने मुनव्वरा में बूढ़े सहाबी हजरत अबू अय्यूब अंसारी मेजबान रसूल मेजबान मुस्तफा, उन्हें बुढ़ापे में अखीर में मालूम हुआ कि एक कोई हदीस है जो उकबा इब्ने आमिर को मालूम है, मुझे नहीं मालूम, मैं उस हदीस को पाने के लिए मिस्र जाऊंगा। अल्लाह अकबर। अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला उस बुढ़ापे की हालत में मदीने मुनव्वरा से मिस्र के लिए रवाना हो गए, उकबा इब्ने आमिर की खिदमत में पहुंचे और फरमाया कि उकबा मुझे मालूम हुआ है कि तुम्हें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का इल्म है, मैं उस हदीस का इल्म हासिल करने के लिए, वो हदीस सीखने के लिए आपकी खिदमत में इतना तवील तरीन सफर तय करके आया हूं, मुझे मेरे मुस्तफा का वो फरमान सुना दो। यह है वो इल्म जिससे आंखों को रोशनी मिलती है, यह है वो इल्म जिससे कानों में कुव्वत समाअत पैदा होती है, यह है वो इल्म हदीस जिससे मुर्दा दिल जिंदा हो जाता है, यह है वो इल्म हदीस जो इंसान को धूप से निकाल के साए में ले आता है, लेकिन कदर वही करेगा जो कुरान और हदीस को समझता भी हो, उस पर ईमान भी रखता हो। सैयदना उकबा इब्ने आमिर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मेजबान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान आली शान सुना दिया। वो घंटे भर की तकरीर सुनने के लिए नहीं गए थे, वो आधे घंटे का वाज सुनने के लिए नहीं गए थे, वो सिर्फ ये जुमला सुनने के लिए गए थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन सतर मुमिनन अला खसिया सतरहुल्लाहु यौमल क़ियामा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान कि जिसने दुनिया में किसी मोमिन की वो बात छुपा ली जिससे वो रुसवा हो सकता है, अगर वो बात आम हो जाए तो उसकी रुसवाई आम हो जाए, अगर किसी को किसी के बारे में वो बात मालूम है जो उसे रुसवा कर सकती है, उसने अपने मोमिन भाई की उस बात को छुपा लिया, अल्लाह कयामत के दिन उसके सारे आयबों को छुपा लेगा। इस हदीस के तनाजुर में अपना जायजा मैं भी लूं और आप भी कि हम मुर्दा तो नहीं हैं, ये चलती फिरती लाश गलियों में चौराहों पे सड़कों पे तो नहीं चल रही, चलती फिरती लाश, हम अंधों में तो शामिल नहीं हैं, हम बहरों में तो शामिल नहीं हैं, हम गूंगों में तो शामिल नहीं हैं, हम धूप में और अंधेरों में तो फंसे हुए नहीं हैं, किसी ईमान वाले की वो बात जो रुसवा कर दे उसको, उसे छुपा लो, अल्लाह कयामत के दिन हमारे और आपके सारे ऐबों को छुपा लेगा। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए।